देखो मैं क्या लाई। xylophone, इसको xylophone भी कह सकते हैं, पियानो भी कह सकते हैं। ऐसे ऐसे इसमें स्टिक्स भी है। स्टिक्स नहीं, इसमें स्टिक्स नहीं है, सॉरी, इसमें कोई स्टिक्स नहीं है। ये हम या तो हमने ऐसे ही बजाए हम। और ये येलो ग्रीन ब्लू ग्रीन ब्लू ग्रीन ब्लू। अच्छा है ना? अच्छा लगा आपको? कैसा लगा मुझे बताना। मुझे तो बहुत अच्छा लगा, मुझे तो अच्छा लगता है इस तरह के टॉय। और चीजें देख ली है जो मैंने लाई है, अगली वीडियो में दिखाऊंगी, ठीक है।